أسمو وأجتاز السماء جلالا. RK Mushaira Media. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولوا للناس حسنا. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وكونوا عباد الله إخوانا. أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. أخوة اس کو کہتے ہیں چوبے کاٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیرو جوان بیتاب ہو جائے بیتاب ہو جائے کوئی ہندو ہو کے مسلم سب ایک ڈگر کے راہی یہ وطن ہی اپنا دھن ہے اسی کے ہم سپاہی کوئی ہندو ہو کہ مسلم کوئی ہندو ہو کہ مسلم سب ایک ڈگر کے راہی یہ وطن ہی اپنا تھن ہے اسی کے ہم سپاہی رہ ساتھ ساتھ جب تک تو برس رہا تھا سونا جہاں ہم الگ ہوئے ہیں وہی آ گئی تباہی جہاں ہم الگ ہوئے ہیں وہی آ گئی تباہی جہاں ہم الگ ہوئے ہیں. اچھے ماحول میں آپ جلسہ سنتے ہیں. بائی پاس آپ کو لے جا رہا ہوں. میرا تو آدھا کام دل صاحب نے بنا دیا. ہم تو چاہ رہے تھے کہ تھوڑا حصہ میرے حصے میں میرے حصے کا جلسہ میرے حصے میں تھوڑا آئے. اللہ کا کرم ہے تین بج گیا. ہم لوگ پریشان تھے کہ ایک اور مقرر کی ضرورت پڑے گی لیکن اللہ کا کرم ہے شاعری سے مقرر کی ضرورت بھی پوری ہو چکی ہے. تین سوال سے میرا پیغام شروع ہو رہا ہے. الیکشن میں الیکشن کو سامنے رکھیے اور سوالوں سے پیغام کو سنیے. میرا پہلا سوال ہے آدمی اتنا بڑا مجمع ہے جلدی کون سا کام کرتا ہے سب سے جلدی میں کون سا کام کرتا ہے یہ میرا پہلا سوال ہے. اتنا بڑا مجمع ہے اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے جلسے میں سب سے زیادہ جلدی میں کون سا کام انسان کرتا ہے یہ میرا پہلا سوال ہے. دوسرا سوال ہے آدمی ناپاک کدھر سے ہوتا ہے اندر سے یا باہر سے یہ میرا دوسرا سوال ہے. تیسرا اور آخری سوال ہے یہ امن شانتی کا جلسہ ہے اس کے حوالے سے آخری سوال ہے انسان کو انسان بنانے والی چار چیزیں ہیں وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ الیکشن میں بھائی بنائیں گے الیکشن کے بعد بھول جائیں گے ہاتھ اٹھا دیجئے.
खैर माशाल्लाह चालाक लोग हो गए आपकी बेदारी से ये बहुत ज्यादा बेदार हो गए, लेकिन एक आदमी अभी तक बेदार नहीं है जो इस बस्ती का दामाद है। अल्लाह जजाए खैर दे। ध्यान से सुनिएगा, तीन सवाल से मेरा पैगाम शुरू हो रहा है। सबसे पहला सवाल, आदमी जल्दी में कौन सा काम करता है? नेकी का काम जल्दी नहीं करता, इंतकाम लेने का काम जल्दी से करता है। आप देखिए बदला लेने में बड़ी जल्दी है, लेकिन नेकी का काम करने में जल्दी नहीं होती। देखिए इंसान कितना जल्दबाज हो जाता, किसी से बदला लेना है, किसी से किसी को सजा देनी है, किसी से बदला लेना है, ईंट का जवाब पत्थर से देना है तो जल्दी में, लेकिन किसी पर एहसान करना है तो साल हा साल फुर्सत नहीं मिलती। दूसरा सवाल था कि आदमी अंदर से नापाक होता है या बाहर से नापाक होता है? हजरत ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं बुरे ख्याल से आदमी नापाक होता है। आदमी अंदर से नापाक होता है, बाहर से नापाक नहीं होता। तीसरा सवाल है कि इंसान को इंसान बनाने वाली कौन सी चीजें हैं? चार चीजें। इंसान को इंसान कौन सी चीज बनाती है? इल्म। इल्म से इंसान इंसान बनता। दूसरी चीज अमल। अमल इल्म पर अमल है, इंसान इंसान बन जाता। तीसरी चीज इंसान को इंसान बनाने वाली कौन सी चीज है? खुलूस और मोहब्बत। सुनाने वाले आपको सुना रहे मोहब्बत, आप सुन रहे हैं घर जाने का नाम नहीं ले रहे, ये मोहब्बत है। इस मोहब्बत से इंसान इंसान बन जाता है। चौथी चीज अच्छे बुरे की तमीज, अच्छे बुरे अंजाम की फिक्र, ये इंसान को इंसान बना देती है। इंशाल्लाह अकल से भी इंसान बनेंगे, शक्ल से भी इंसान बनेंगे। हाथ उठा दीजिए, बिल्कुल सही जा रहा, घबराने की कोई बात नहीं है। ये पहला सबक था किताबें हुदा का, के सारी है मखलूक कुंबा खुदा का। नबी आते रहे आखिर में नबियों के इमाम आए, नबी आते रहे आखिर में नबियों के इमाम आए। वो दुनिया में खुदा का आखिरी पैगाम ले आए, झुकाने आए बंदों की जबी अल्लाह के दर पर, सिखाने आदमी को आदमी का एहतराम आए। वो आए जब तो बंदों, वो आए जब तो आसमत बढ़ गई दुनिया में इंसान की। वो आए जब तो बंदों को फरिश्तों के सलाम आए, वो आए जब तो बंदों को फरिश्तों के सलाम आए। बयान में इंसानियत के हवाले से 3 मिनट का पैगाम लेकर के आ रहा हूँ, आप लोग सुनने के लिए मुकम्मल तैयार हैं? हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। बहुत अच्छे माहौल में ताजा दम होकर के आप सुन रहे हैं, मेरा खाता खुल रहा है। अल्लाह इस खाते को कबूल फरमाए, खात्मे तक पहुंचाए। ध्यान से सुनिए, जनाजा उठा, अल्लाह के रसूल खड़े हो गए, कहा ये तो यहूदी का जनाजा है, आप इसके लिए क्यों खड़े हो गए? अल्लाह के रसूल ने फरमाया यहूदी का जनाजा तो बाद में है, इंसान का जनाजा पहले है। इंसान के एहतराम में वक्त का नबी आखिरी नबी खड़ा हो गया। अल्लाह के रसूल ने अपनी कमली दे दी औरत के ऊपर, कहने वाले ने कहा ये तो काफिर की बेटी है, आपने अपनी कमली दे दी, इतनी प्यारी चादर दे दी, काफिर की बेटी को इतनी प्यारी चादर दे दी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया बेटी किसी की हो, बेटी तो बेटी हुआ करती है। आज उसकी आबरू पर तुमने चादर डाला, कयामत में अल्लाह तुम्हारी आबरू पर चादर डाल देगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तीसरी मिसाल आपके सामने आ रही है, ख्वाब देखने वाले ने देखा कि जंगल है, आग जल रही है, कृष्ण जी आग के अंदर है, राम जी आग के किनारे है। ख्वाब देखने वाले ने ख्वाब देखा, पूछने वाले से पूछा जा रहा है। मकामात मजहरी किताब है, उस किताब के हवाले से लिखा है, ख्वाब देखने वाले ने ख्वाब देखा, आग जल रही है, कृष्ण जी आग के अंदर है, राम जी आग के किनारे है। तो कहने वाले ने कहा कि ये जहन्नम की आग है, वो दोनों जहन्नमी हैं।
मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि तुम्हारी गलत फहमी है, ये इश्क और मोहब्बत की आग है, जहन्नम की आग नहीं है, कोई अंदर है कोई बाहर है। मसनवी किताब है, उस किताब में लिखा है कश्ती चल रही है, 99 मुसलमान है, एक गैर मुस्लिम सफर हो रहा है, बीच मझधार में कश्ती फंस गई। अब लोगों ने ताना मारना शुरू किया, 99 मुसलमान ने ताना मारा, इसी गैर मुस्लिम की वजह से, इसी काफिर की वजह से, इसी मुशरिक की वजह से कश्ती डूब रही है। एक मुसलमान ने कहा, उस एक मुशरिक की वजह से, एक काफिर की वजह से अगर कश्ती डूब रही है तो तुम 99 मुसलमान की वजह से कश्ती पार क्यों नहीं हो रही है? दूसरे की तरफ उंगली उठाने वाले अपने गिरेबान में मुंह डाल करके देखो। तीन मिसाल आपके सामने लेकर के आ रहा हूं, सुनने के लिए मुकम्मल तैयार है, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। और यहां फंसे ध्यान सुनिए, तीन मिसाल। रात का सन्नाटा है, जूता उतारा हाथ में ले लिया, पैदल चलने लगे। जब दूर बढ़ाड़ा से पास कर गए तो जूता पहन लिया। शागिर्द ने पूछा कि हुजूर आपने जूता उतार लिया, पूरी बस्ती में जूता हाथ में लेकर के आप निकल गए, तनवीर जकी की ससुराल से आप जूता उतार करके निकल गए। बात क्या है? कहा कि इस बस्ती में एक औरत है, वो पेशा करती है आबरू बेचती है, और मैं मुसलमान था, आलिम था, अगर मैं जूता पहन करके चलता आहट महसूस होती, उसको उम्मीद हो जाती, इसलिए जूता उतार लिया ताकि गरीब को मेरी जात से कोई उम्मीद ना हो। दूसरी मिसाल आपके सामने आ रही है, ध्यान से सुनिए। इंसान किसको कहते हैं? जितना अच्छा इंसान आप बनेंगे अल्लाह उतना अच्छा आपको मुसलमान बनाएगा। ध्यान से सुनिए, आम का महीना है, आम खा करके छिलका फेंका जा रहा है, एक जगह नहीं, एक छिलका यहाँ, एक छिलका आगे, एक छिलका बस्ती से बाहर। कहा हुजूर आप सारा छिलका एक जगह क्यों नहीं फेंक फेंका? गरीब मोहल्ला, बरसा बरस बेचारों को आम खाना नसीब नहीं होता, छिलका इसलिए दूर फेंका ताकि मोहल्ले वाले को पता ना चले कि किसी ने आम खाया हो, किसी के दिल में हसरत रह जाए। तीसरी मिसाल आपके सामने आ रही है, अच्छा मुसलमान बनिए, दुनिया आपकी कीमत नहीं दे सकेगी। 2000 सोने के सिक्के में एक मकान बेचा जा रहा है, पूछने वाले ने पूछा कि 200 रुपए का मकान तुम 2000 रुपया में बेचते हो? कहा 1000 रुपया का मकान है और 1000 रुपया मुसलमान के बदले लूंगा कि मुसलमान से अच्छा तुमको कोई पड़ोसी नहीं मिलेगा, इसलिए 200 रुपया का मकान 2000 में बिक रहा है। आखिरी मिसाल है, पैगाम को खत्म कर रहा हूं। बरहमन की सरकार है, बरहमन बादशाह है, कुर्सी पर बैठ करके हुकूमत करता है, उसका नौकर कौन है? झाड़ू लगाने वाला हरिजन है। सुबह के टाइम में वो झाड़ू लगा रहा था, बादशाह की नजर पड़ गई, बादशाह का सारा काम बिगड़ रहा है। वजीर से पूछा कि बात क्या है? आज सारा काम करता हूँ बिगड़ जाता है, सोने पर हाथ डालता हूँ कोयला हो जाता है, बात क्या है? तो वजीर ने कहा हुजूर आपने उस मनहूस का चेहरा देख लिया, वो हरिजन जो है मनहूस, उसी का आपने चेहरा देख लिया है, इसलिए आपका काम बिगड़ रहा है। बादशाह ने कहा बुला करके लाओ, फांसी पर चढ़ा दो, जल्ले तू जलाल तू इस बला को डाल दो। अब वो फांसी पर चढ़ने लगा तो उससे पूछा कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश? कहा आखिरी ख्वाहिश ये कि मैं बादशाह से पूछना चाहता हूँ कि मुझको फांसी पर कौन से गुनाह में चढ़ा रहे हो? तो बादशाह ने कहा तुम मनहूस हो, इसी वजह से तुमको फांसी पर चढ़ा रहे हैं। तो उस गरीब ने कहा कि हुजूर मेरा चेहरा आपने देखा, आपका काम खराब हुआ, जान तो बची, मुझसे बड़े मनहूस तो आप हैं कि मैंने आपका चेहरा देखा, मेरी जान जा रही है। इल्जाम दूसरे को देते थे, कसूर अपना निकल आया। वो नबियों में रहमत लब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, मुसीबत में वो अपने पराए का गम खाने वाला।
फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। काम गर्द और लोभ तुम्हारा जगत न आया रास, जब जब राम ने कसम लिया तब तब पाया बनवास। छोड़ के अपने महल को महले जंगल जंगल फिरना, औरों के सुख चैन की खातिर हर संकट में घिरना। छोड़ के अपने महल को महले जंगल जंगल फिरना, औरों के सुख चैन की खातिर हर संकट में घिरना। है यही राम के लेख की रेखा, आ गया विश्वास, जब जब राम ने कसम लिया तब तब पाया बनवास। ला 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 ला, माहौल में बड़ी तेजी के साथ गुलजार साहब निकल गए। गुलजार साहब को 100 रुपए दिए हैं, अल्लाह गुलजार को गुलजार बनाए, आमीन। कबूलियत की घड़ी है, दूसरा पैगाम देने के लिए जा रहा हूं। रबीउल अव्वल का महीना आ रहा है, इंशाल्लाह धूमधाम से रबीउल अव्वल मनाएंगे। हाथ उठा दिया, हर साल का रिकॉर्ड तोड़ देंगे। हाथ उठा दिए, बाईपास जा रहे हैं, चूंकि बड़हरा कोठी में 12 बज जाने के बाद जो भी आएगा वो हाफ पागल होगा, और जो नहीं जाएगा वो फुल पागल होगा। एक तो हम हाफ पागल हैं कि 12 बज जाने के बाद आपको जलसा सुनाने के लिए बैठे, आप फुल पागल हैं कि जाने का नाम नहीं ले रहे। खैर, दोनों पागल एक जगह जमा होंगे तो रांची ही होगा, ये बड़हरा कोठी नहीं होगा। ध्यान से सुनिएगा, दूसरा पैगाम बहुत तेजी के साथ लेकर के आ रहा हूं, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं। रात का टाइम है, गुरुजी और चेला दोनों जंगल में, भूख लगी तो गुरुजी ने चेला से कहा कि बेटा लकड़ी काट करके लाओ। कहा गुरुजी पांव में बहुत दर्द है, आप ही जाइए काट लीजिए। कहा बेटा आटा गूंद लो, रोटी पकानी है, भूख लग रही है। कहा गुरुजी बहुत थक गया हूं, आप ही ये काम कर लीजिए। कहा के बेटा सालन बना दो। कहा गुरुजी ये भी काम हमसे नहीं होगा। जब खाना पक करके तैयार हो गया, दस्तरखान पर लग गया, तो गुरुजी ने कहा बेटा खाना तो खा लो। कहा कि गुरुजी बार बार इनकार करना अच्छा नहीं है, इनकार करते हुए शर्म आती। सच्चे आशिक और झूठे आशिक की पहचान आपको दिखाने के लिए जा रहा हूं। रबीउल अव्वल को सामने रखिए, दूसरी मिसाल आपके सामने आ रही है। लड़की जा रही है, अभी आप देखेंगे सड़क पे लड़का लड़की दोनों एक साथ पास कर रहे हैं। अच्छा, जो लड़की के कंधे पर लड़के का हाथ है वो उसकी साली, बहन से ज्यादा साली पर आज इस जलसे में वो मेहरबान नजर आ रहा है। आइंदा कभी भी आप जलसा कीजिए, आने वाले मस्तूरात का रास्ता अलग होना चाहिए, मर्दों का रास्ता अलग और औरतों का रास्ता अलग। अगर मेला ठेला में औरत आती है तो जलसे में औरत को आने की पाबंदी लगा लगा। दिन में उनके लिए जलसा कीजिए, मर्दों को मत बुलाइए। रात में उनके जलसे पर पाबंदी लगा लीजिए। याद रखिए, कोई ऐसा कांड हो जाएगा कि जिंदगी भर के लिए बड़हरा में जलसा होना नसीब नहीं होगा। इसलिए ध्यान रखिएगा, दौलत जाती है चली आती है, दौलत जाती है चली आती है। दादा से गई है पोता के पास आई, नाना से गई है नवासे के पास आएगी, लेकिन जब जब माँ बहन की आबरू जाएगी तो कभी लौट करके नहीं आएगी। इसलिए बहुत ध्यान रखिएगा, आइंदा पैगाम देने के लिए जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। लड़की जा रही है, लड़की जा रही है, पीछे उसके लड़का जा रहा है। लड़की ने पलट करके पूछा, तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? तो कहा कि मैं तुम पर आशिक हूं। तो लड़की को मालूम करना था कि एक नंबर आशिक है या दो नंबर आशिक। तो लड़की झट से कहती है, तुम मेरे ऊपर क्या आशिक हो? अगर आशिक होना है तो मेरी बहन के ऊपर आशिक हो जाओ, मुझसे ज्यादा खूबसूरत है। अब ये जो मजनू था उसको छोड़ करके उधर देखने लगा। लड़की ने एक तमाचा खींच करके मारा, तू कहता आशिक है, तू झूठा आशिक है। अगर आशिक होता तो मेरी तरफ तुम्हारी नजर होती, खैर की तरफ तुम्हारी नजर नहीं जाती। नबी के आशिक हो दाढ़ी नहीं, झूठा आशिक। नबी के आशिक हो आलिम से तुमको नफरत, झूठे आशिक। नबी के आशिक हो नबी की सुन्नत पर खड़े नहीं, झूठे आशिक। तीसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इंतकाल हो गया शोहर का, मालदार था, बाग
बगीचा बंगला गाड़ी छोड़ करके मरा। बीवी रो रही है, कह रही है गाड़ी में कौन रहेगा, देवर खड़ा हो गया मैं रहूंगा, घबराने की कोई बात नहीं, कई बिल्डिंग में कौन रहेगा मरने वाला चला गया, मैं रहूंगा घबराने की कोई बात नहीं, कहा कि इस गाड़ी को कौन चलाएगा का मैं चलाऊंगा घबराने की कोई बात नहीं है। अब भाभी ने कहा कि मेरे शोहर ने 1,00,000 कर्जा किया है, वो कौन अदा करेगा, ये गुम मार देता है, गुम तराबी में चला गया, बोली नहीं रहा। तो भाभी ने कहा मतलब के लिए तो हाँ हाँ करते थे और जिम्मेदारी पूरी करने के लिए नाना जुलूस निकालना है, झंडा निकालना है, यहाँ से वहां डीजे से लोगों के कान के ताले फाड़ देना, लेकिन नबी की सुन्नत पर कौन खड़ा होगा, तो दूसरे लोग खड़े होंगे, हमको फुर्सत नहीं है, झूठे आशिक हैं। ध्यान से सुनिएगा, ये जुलूस कब से निकला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के 600 साल तक कोई जुलूस नहीं निकला, रबीउल अव्वल में कोई जुलूस नहीं निकला, 600 साल गुजर गए कोई जुलूस नहीं निकला। जब सातवीं सदी आई, 700 साल के बाद एक रियाकार बादशाह गुजरा, मुसिल शहर का बादशाह गुजरा, उसने जुलूस निकाला ताकि लोग इसके बहाने से वोट देंगे और मैं सत्ते में रहूंगा। इस सियासत से उसने रबीउल अव्वल का जुलूस निकाला, जुलूस निकाला। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते, जिस दिन नबी हिजरत करके मदीना आए थे तो मदीना रोशन नजर आ रहा था, जिस दिन नबी मदीना छोड़ करके गए मदीना चारों तरफ से तारीख नजर आ रहा था। 12 रबीउल अव्वल में हमारे नबी ने दुनिया को छोड़ा, अब जश्न मनाना चाहिए, सोग मनाना चाहिए, सोग मनाने का हुक्म नहीं है, जश्न मनाने की इजाजत नहीं है। ईद में तो इजाजत है, बकरीद में इजाजत है, विलादत में इजाजत नहीं है। इंशाअल्लाह नबी की सुन्नत को दांत से पकड़ेंगे, जश्न नहीं मनाएंगे, अपनी जिंदगी का जायजा ले। हाथ उठा दीजिए, इंशाअल्लाह। शर्म न हमको आ सकी देख अपने आमाल, शर्म न हमको आ सकी देख अपने आमाल, कभी तो इतना सोचता, कभी तो इतना सोचता, काहे हुआ जवाल, काहे हुआ जवाल, अल्लाह और रसूल पर है जिसका ईमान, अपने मन की सब करे वो कैसा इंसान, वो कैसा इंसान, जब से भूला मुसलमान इस्लामी तालीम, उसको दहशत गर्दी करते सब तस्लीम, करते सब तस्लीम, भूल गया मुस्लिम कहीं नबी करीम की राह, मंजिल की चाहत गई रस्ते हुए गुनाह, रस्ते हुए गुनाह, हकीकत खुरा फत में खो गई, ये उम्मत रिवायात में खो गए, हकीकत खुरा फत में खो गई, हकीकत खुरा फत में खो गई, ये उम्मत रिवायात में खो गई, बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राग का ढेर है। इंशाल्लाह बीवी से पूछ करके दाढ़ी रखेंगे, हाथ उठा दीजिए, जरा ध्यान रखिएगा, सात खून आपका माफ है, उसके बाद तो हम आपका जनाजा ही पढ़ेंगे, ये पसीना बहता रहेगा। तीसरा पैगाम आ रहा तेजी के साथ, मुझे आपने खुश कर दिया, कबूलियत की घड़ी में दिल से दुआ देता हूँ, अल्लाह आपकी हर मुश्किल को आसान फरमाए। मैं तो समझता हूँ, यकीन से कह सकता हूँ, यहाँ जितने लोग खड़े हैं ये सारे लोग पेशाब पखाना को रोक करके खड़े खड़े सबसे तकाजा, और वो बेचारे दुकान वाले को बद्दुआ देते होंगे, कौन से मुकर्री कौन से शायर को बुला लिया है कि हमारी तो खटिया ही खड़ी हो गई, सारा मजमा इधर आ गया, दिल से दुआ देता हूँ अल्लाह आपके जवान बेटे को कामयाब करे, जवान बेटी के लिए अल्लाह गैब से रिश्ते का और जोड़े का इंतजाम फरमाए, आमीन बोलिए कबूलियत की घड़ी। तीसरा पैगाम लेकर के आ रहा हूँ, जो खुदा के घर को आबाद नहीं करेगा अल्लाह उसके घर को बर्बाद कर देगा।
पैगाम से रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। अल्लाह के रसूल ने देखा मस्जिद में आजान हो गई, लेकिन मस्जिद का पड़ोसी आजान सुन करके नहीं आया। अल्लाह के रसूल ने कहा कि मेरा दिल चाहता है कि उन तमाम लोगों के घर में आग लगा दूं जिन्होंने अपने कान से आजान की सदा सुनी और मस्जिद को नहीं आया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिस जमाने में देख लो कि मस्जिद तो आबाद है सजदा नहीं हो रहा है, समझ जाओ कयामत शुरू हो गई। जिस दौर में देखो कि मस्जिद में लोग खामोश नहीं हैं, बोलते हैं दुनिया की बात करते हैं, समझ जाओ कयामत शुरू हो गई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर तुम्हारा सामान गुम हो जाए मस्जिद में तो ऐलान मत करना, मेरी तुम्हें बददुआ लगेगी, दुआ नहीं लगेगी। हालत देखा रहा हूँ मस्जिद की, जमात वाले बेचारे मस्जिद को आबाद करने के लिए घर को छोड़ा और अपना खर्चा लेकर के वो आए मस्जिद में। उसे पता नहीं था कि ये सुन्नी की मस्जिद है या 24 नंबर की मस्जिद है, वहाबी की मस्जिद है। वहाबी की मस्जिद ना समझते हुए सुन्नी, वहाबी की मस्जिद समझते हुए सुन्नी की मस्जिद में जैसे ही जाता है, ऐलान करता है इमाम, ऐलान करता है मौज़िन, इन कुत्तों को जल्दी से बाहर निकाल लो, इसने अल्लाह के घर को नापाक कर दिया। ओ झूठे आशिक, जो अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए नमाज पढ़ने के लिए आए वो तुम्हारी निगाह में कुत्ता है, कुत्ते को कुत्ता ही नजर आता है। हक है सच है। इंशाल्लाह चंदे में आगे रहेंगे और सजदे में पीछे रहेंगे हाथ उठाए। फिर एक आदमी तो हाथ उठा दिया, वो दामाद है, वो हमेशा टेढ़ा ही रहेगा। जरा ध्यान से सुनिएगा। मैं अंधेरों से बचाला या था अपने आप को, मेरा दुख ये है कि मेरे पीछे उजाले पड़ गए, ताक में बैठा हुआ बूढ़ा कबूतर रो दिया, जिसमें डेरा था उसी मस्जिद में ताले पड़ गए, ताक में बैठा हुआ बूढ़ा कबूतर रो दिया, जिसमें डेरा था उसी घर उसी मस्जिद में ताले पड़ गए। कोई बारिश हो तो आए और आकर देख ले, जिल्ले सुबहानी की ऊंची छत में जाले पड़ गए। मायूस नजर आते हैं मस्जिद के मनारे, आता ही नहीं कोई मौज़िन के पुकारे, मिंबर भी तो खामोश है, मेहराब है सुनसान, हम कैसे मुसलमान हैं, हम कैसे मुसलमान, हम सिर्फ ही सुनते हैं मस्जिद की अज़ाने, होती ही नहीं हमसे अदा पांच नमाज़ें, आबाद ही है मका और मस्जिद वीरान, हम कैसे मुसलमान है, हम कैसे मुसलमान। हर हाल में अपनी मस्जिद को आबाद करेंगे तो अल्लाह हमें हर तूफान से बचा लेगा, हमारे घर को आबाद रखेगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए इंशाल्लाह। जनाब गुलजार साहब जिला परिषद फिर 200 रुपए, 200 रुपए गुलजार साहब ने दिए। अल्लाह गुलजार रखे, गुलजार बनाए, गुलजार के घर को अल्लाह गुलजार बनाए। माशाल्लाह ये बंदा सुन भी रहा है और हौसला भी दे रहा है, लेकिन दिक्कत ये है कि हम लोगों की लालच नीयत खराब हो जाएगी पैसा को देख देख। खैर ध्यान से सुनिएगा, चौथा पैगाम लेकर के आ रहा हूं तेजी के साथ। मैं सोच रहा हूं कि आप लोग थक जाएंगे, तीन पैगाम आपको दूंगा और आपके जलसे को मुकम्मल करा दूंगा। आप लोग सुनने के लिए मुकम्मल तैयार हैं? दोनों हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ध्यान से आप लोग सुनिएगा, सिर्फ तीन पैगाम बाकी रह गए। सबसे पहला पैगाम मैं आपको जवान को देने के लिए जा रहा हूं,
दूसरा पैगाम बच्चों को देने के लिए जा रहा हूँ और तीसरा पैगाम औरतों को देने के लिए जा रहा हूँ। 15 मिनट में आपका जलसा मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह। वहां तक साथ देंगे, दुआ पर जलसे को मुकम्मल कराएंगे। हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपको सुनाने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा मेरी उम्मत का गुनाह मुझके ऊपर पेश किया गया, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा था? सबसे बड़ा गुनाह ये था कि कुरान उसको मिला था, उसने कुरान को भुला दिया। मेरी उम्मत का सबसे बड़ा गुनाह, कुरान उसे याद था वो भूल गया। अल्लाह के यहाँ जब वो आएगा तो उसका हाथ कटा हुआ होगा, उसको कोढ़ की बीमारी होगी। तीसरा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सर को पत्थर से तोड़ा जा रहा था, वो कौन आदमी था? रात में कुरान की तिलावत नहीं की, दिन में कुरान पर अमल नहीं किया। पांचवा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ, मरने के बाद उस आदमी के गले में कुरान लटका हुआ होगा, जिसके खिलाफ कुरान शिकायत करेगा मेरे परवरदिगार तूने मुझे किसके हवाले कर दिया था, इसने सबको पकड़ा मुझको छोड़ दिया। नबी की फरियाद होगी आखिरत में मेरे खुदा ये जहन्नम में जाने वाले वो लोग हैं जिसने तेरे कुरान को छोड़ दिया था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो कुरान को छोड़ेगा तकब्बुर की वजह से अल्लाह उसकी गर्दन को नाप लेगा तोड़ देगा, और जो कुरान को छोड़ करके अल्लाह के रास्ते पर चलना चाहेगा अल्लाह उसे गुमराह कर देगा। तीन मिसाल दे रहा हूँ, सुनने के लिए आप लोग तैयार हैं? दोनों हाथ उठा दिए इंशाल्लाह। मोबाइल से जब फुर्सत मिलेगी तब कुरान पढ़ेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। समझ में आ रहा है? मरने वाला मर रहा, उससे पूछा कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश बताओ। इंतकाल करने वाला इंतकाल कर रहा है, इधर से रिश्तेदार, घर से दोस्त अहबाब सब लोग जमा हैं, पूछ रहे कि तुम्हारे खाने की कोई ख्वाहिश है, तुमको कुछ कहने की ख्वाहिश है। कहा एक ही हसरत है। कहा क्या हसरत है? 25 पारे हिफ्ज कर चुका था, सिर्फ 5 पारे बाकी रह गए। इसी की हसरत दिल में लेकर के जा रहा, सजा मिल रही है जेल में। क्या कहा जा रहा? आटा पीसो, जंग आजादी के लिए सर पर कफन बांध करके आए थे, जेल आ गए हो, आटा पीस। जब आटा पीसने लगे तो इससे पहले वजू किया, वजू करके सूरह यासीन की तिलावत शुरू किया। जेलर ने हाथ जोड़ करके कहा कि कुरान की तिलावत बंद करो वरना मेरा कलेजा कट जाएगा। तीसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, अबू बकर के ऊपर मुकदमा हुआ है, अगर मक्के में रहना है कुरान की तिलावत नहीं कर सकते। का ये तो नहीं होगा, का फिर मक्का छोड़ना होगा, का मक्का छोड़ देंगे लेकिन कुरान नहीं छोड़ सकते। इंशाल्लाह हमारे हाथ में कुरान है, हमारी तरक्की को कोई छीन नहीं सकता। अगर हमारे हाथ से कुरान निकल गया तो कोई हमें तरक्की की राह पर ला नहीं सकता। इंशाल्लाह कुरान को दांत से पकड़ेंगे, तिलावत करेंगे, अमल करेंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान हो गए और हम खार हुए, तारीख कुरान हो गए, ताकों में सजाया जाता हूँ, खो से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, खो खो के पिलाया जाता हूँ, जब बोलो कसम लेने के लिए तक रार की नौबत आती है, तब मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ। नेकी पे बदी का हलवा है, सच्चाई से बढ़कर धोखा है, एक बार हंसाया जाता हूँ, 100 बार रुलाया जाता हूँ।
बच्चों के हवाले से सुना रहा हूँ, आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं तो दोनों हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ला बिल्कुल मदहोश, बच्चों के हवाले से सुना रहा हूँ। अभी मदरसे का सर्वे आया यूपी में, इसको सामने रखिए मेरा पैगाम आ रहा बिल्कुल बिल्कुल दो मिनट में बाईपास आपको लेकर ले जा, आपको बाईपास नहीं ले जाऊंगा तो आपका डबल पंचर हो जाए, बिल्कुल आपको बाईपास ले जाऊंगा। उस सर्वे में कहा जा रहा है कि मुसलमान मदरसे में इस दीन की तालीम तो देते हैं, स्कूल की तालीम नहीं लेते। मदरसे में जो लोग दीन की तालीम लेते हैं वो कितने फीसद है? सिर्फ 5%। और जो स्कूल की तालीम लेने वाले हैं वो कितने फीसद है? 95%। 95% मुसलमान दीन की तालीम नहीं लेता, यहाँ कोई उंगली नहीं उठाता, आवाज नहीं उठाता। जो 5% आए हैं, सिर्फ 5% मदरसे में तालीम ले रहे हैं, उन पर उंगली उठाई जा रही है। उंगली उठाने वाले को कितना अल्लाह ने बेहतरीन जवाब दिया, 1800 बच्चों ने नेट में इम्तिहान दिया था, उसमें 1200 बच्चे मदरसे के कामयाब हुए। वो हाफिज भी हैं प्लस डॉक्टर भी बनेंगे। आप कैसे अपने बच्चा को हाफिज बना करके डॉक्टर बनाना चाहेंगे, मैं राज बता रहा हूं। आप लोग तैयार हैं सुनने के लिए? दोनों हाथ उठाई। 5 साल स्कूल में आप तालीम दिलाई, 5 साल, 5 साल जब पूरे हो जाएं तो उस बच्चे को स्कूल से निकालिए, 3 साल के लिए आप मदरसा में दाखिल कर दीजिए, 3 साल में आपका बच्चा हाफिज कुरान हो जाएगा, उसका दिमाग इतना तेज हो जाएगा जैसे पत्थर पर चाकू तेज होता। जब वो बच्चा हाफिज हो गया तो आप उसको मदरसे से निकाल करके फिर स्कूल में डालिए, आपका बच्चा एक वक्त आएगा हाफिज भी होगा डॉक्टर भी होगा। हाथ उठाइए इंशाल्लाह अमल करेंगे। ध्यान से सुनिएगा, मैं एक बात और बता रहा हूं। आज आप माँ बाप हैं, बच्चा आपको होता है, दो पैसा है तो आपको डर लगता है मदरसे में पढ़ाएंगे तो लोटा उठाएगा, तरक्की नहीं करेगा। आपको क्यों डर लगता है मैं राज बता रहा हूं। आप मदरसे में नहीं पढ़ाना चाह रहे, स्कूल में पढ़ाना चाह रहे हैं, आपको माल की तो मोहब्बत है, अल्लाह रसूल से मोहब्बत नहीं है। दूसरी बात याद रखिए, स्कूल में पढ़ लेने के बाद आपका बच्चा डॉक्टर होगा लेकिन इंसान नहीं होगा, मुसलमान नहीं होगा। बाप का जनाजा है, बेटा पीएचडी करके आया है, बेतहाशा रो रहा है, पूछने वाले ने पूछा कि क्यों रोते हो, इसलिए रोता हूं कि मेरे बाप ने मुझे स्कूल की तालीम तो दिलाया लेकिन बाप का जनाजा सामने है, मुझको दीन की इतनी तालीम नहीं है कि मैं बाप का जनाजा पढ़ा सकूं। याद रखिए, आपका बच्चा डॉक्टर बन जाएगा स्कूल की तालीम से लेकिन आखिरत की जरूरत आप पूरी नहीं कर सकते। चश्मा ले लेंगे बिनाई नहीं होगी, लिबास खरीद लेंगे हुस्नो जमाल नहीं मिलेगा, दवाई ले लेंगे सेहत नहीं मिलेगी, माल से आप आखिरत नहीं खरीद सकते। आखिरत अगर खरीदनी है तो मदरसे की तालीम दिलानी होगी, इंशाल्लाह दिलाएंगे। हाथ उठा, मदरसे का 4 एहसान है, इसको कभी मत भूलिएगा। अगर ये मदरसा नहीं होता ये मुल्क आजाद नहीं होता, अगर ये मदरसा नहीं होता तो आपके सर पर टोपी नहीं होती, अगर ये मदरसा नहीं होता तो बच्चे को माँ मिलती बाप नहीं मिलता, अगर ये मदरसा नहीं होता तो आपके बच्चे को फ्री में तालीम नहीं मिलती। इंशाल्लाह मदरसे को आलिम की इज्जत करेंगे, मदरसे को ताबून करेंगे, मदरसे में भेज करके बच्चे को तालीम दिलाएंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। सबकी गलती माफ करेंगे, मौलवी मदरसे की गलती माफ नहीं करेंगे। हाथ उठाइए। सभी को ज्ञान बांटा जा रहा है, सभी को ज्ञान बांटा जा रहा है, ये हिंदुस्तान बांटा जा रहा है, हमें ये मंदिरों मस्जिद दिखा कर हमारा ध्यान बांटा जा रहा है, हमारा ध्यान बांटा जा रहा है, ये हिंदुस्तान बांटा जा रहा है। हर पल बरस रहे हैं अनवार मदरसों में, आकर तो कोई देखे
एक बार मदरसों में हर पल मोहब्बतों का इजहार मदरसों में गुफ्तार मदरसों में किरदार मदरसों में दिन भर तिलावतें हैं दिन भर तिलावतें हैं सब पर इबादतें हैं होता नहीं कोई दिन एतवार मदरसों में होता नहीं कोई दिन एतवार मदरसों में माशाल्लाह जनाब जुबैर साहब 150 रुपया माशाल्लाह लेकिन इस बस्ती के दामाद और इनके ससुर की तरफ से सालास की तरफ से मुझे कुछ नहीं मिला इंशाल्लाह मैं इसको छोड़ने वाला नहीं जलसे के बाद भी इनको मैं छोड़ने वाला नहीं ध्यान से सुनिएगा आखिरी दो पैगाम औरतों के हवाले से जवान के हवाले से सुना रहा हूँ 10 मिनट का जलसा है सिर्फ 10 मिनट का रह गया 5 मिनट का पैगाम औरतों के हवाले से 5 मिनट का पैगाम जवान के हवाले से आपका जलसा मुकम्मल हो गया दिल से दुआ देता हूँ इतनी तेजी ये जलसा कब से शुरू हुआ था कल से शुरू हुआ था आज मुकम्मल हो गया इतनी जल्दी बता भी नहीं चला इतना कामयाब हुआ तवक्को से ज्यादा दिल से दुआ देता हूँ अल्लाह आपके घर की मुश्किल को आसान फरमाए आपको दीन दुनिया दोनों की भलाई से मालामाल फरमाए जवानों के हवाले से सुना रहा हमारे जवान सुनने के लिए तैयार है दोनों हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह दूर से बूढ़े लोग हाथ मत उठाइएगा आप लोग इस दुनिया में जवान होने वाले हैं जवानों के हवाले से सुना रहा हमारा जवान पीछे क्यों है इसको बिल्कुल बाईपास ले जा रहा हूँ जवानों के हवाले से है मैं गारंटी लेता हूँ हमारा जवान इस पैगाम को अगर इस जलसे में कबूल कर लेगा 1 साल में अल्लाह 10 साल के बराबर तरक्की देगा हमारा जवान पीछे क्यों है माशाल्लाह ये किसकी तरफ है आपके ससुर की तरफ खैर मैं फिर भी बोलूंगा कि इनको जो मोटरसाइकिल मिली है सास ने दिया ध्यान से सुनिए बहुत प्यारा मुताला आपकी खिदमत में लेकर के आया इसको बहुत ध्यान से सुनिए 1956 में फ्रांस की रिपोर्ट आई कि दारू पी करके जवान कितनी तादाद में मरते हैं 15,000 साल में 15,000 दारू पीने की वजह से जवान मरता 1977 की रिपोर्ट है अमेरिका में 3,19,00,000 लोगों का इलाज हुआ उसमें 1 करोड़ लोग वो थे जो दारू पी करके बीमार हुए तीसरा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं 1968 में सिगरेट पीने की लोगों को बीमारी है बीड़ी पीने की बीमारी है सिगरेट से कितना बड़ा नुकसान है जवानों का बीड़ी से कितना बड़ा नुकसान है हुक्के का बहाना दिल का धुआं निकालते रहते ये सिगरेट से कितना बड़ा नुकसान है 1968 में 10 कुत्तों को 12-12 सिगरेट पिलाया गया 10 कुत्तों को क्योंकि कुत्ते का फेफड़ा और इंसान का फेफड़ा दोनों बराबर है देखना ये था कि कुत्ते को कौन सी बीमारी लगती है वही बीमारी इंसान को लगेगी 10 कुत्तों को 12-12 सिगरेट पिलाया गया एक दिन में 5 कुत्ता मर गया क्यों मर गया दिल की बीमारी हो गई खून खराब सिगरेट पीने से वो जो 5 कुत्ते बचे थे उनका फेफड़ा खराब हो गया एक सिगरेट पीने पर 8 मिनट उम्र कम हो जाती है 1968 की रिपोर्ट 1983 के बाद सबसे ज्यादा नशा जो किया गया है उस नशे का नाम है हीरोइन हीरोइन का नशा 1983 के बाद सबसे ज्यादा किया गया दूसरा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है इसको ध्यान से सुनिएगा जुआ खेलने वाले जवान कान खोल करके आप सुन लो जुआ आपको कहां पहुंचाएगा खानदान को तो कहीं का नहीं छोड़ेगा आप कहां पहुंचेंगे नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है अमेरिका में हर साल जुआ खेलने वाले 2,000 जवान मरते हैं एक रिकॉर्ड है जुआ खेलने वाला जुआ खेलता रहा 19 घंटे जुआ खेलता रहा 19 घंटा जुआ खेलता रहा 75,00,000 रुपया हार गया उसके बाद उसको इतना शदीद गम हुआ कि रिवाल्वर की गोली से सर पर वार किया खुदकुशी करके फिल्मों का नुकसान दिखाने के लिए जा रहा बिल्कुल बाईपास ले जा रहा 1996 में जॉर्ज टाउन नाम के प्रोफेसर ने लिखा कि जो लोग फिल्म देखते हैं 49% जवान क्रिमिनल बन जाते हैं हथियार रखते 27% जवान चोरी चमारी करते फिल्म देखने की वजह से 21% जवान फिल्म देखने की वजह से कानून को धोखा देता 25% औरत आवारा हो जाती है 56% औरत फिल्मी हीरोइन बनने की कोशिश करती है फिल्मों का नुकसान दिखाने के लिए जा रहा 20 अगस्त 1996 में
बाप बुलू फिल्म देख रहा था, घर में बीवी नहीं थी, बेटी से लिपट गया, बेटी की आबरू लूट लिया। बीवी ने इंटरव्यू दिया कि मेरी बेटी की आबरू बाप ने लूटी है। एक बाप ने अपनी बेटी की आबरू लूटी इस वजह से कि वो गंदी फिल्म देखा करता था। रिसाला निकला अफ्रीका में, उस अफ्रीका के जिस रिसाले का नाम था इस्लाम एंड टेलीविजन, उसमें लिखा कि टेलीविजन एक फिल्म में दिखाया गया कि लड़की की आबरू कैसे लूटी जाती है, लड़की की आबरू कैसे लूटी जाती। चाकू लेकर के वो लड़की के सामने आया, उसे कपड़ा उतारने के लिए बोला, उसकी आबरू लूटा, उसका जेवर छीन करके भाग गया। जिस फिल्म को इस लड़के ने देखा उसने चाकू लिया। इस घर के अंदर औरत की आबरू लूटी, उस घर के अंदर औरत की आबरू लूटी, फिल्म इंसान को कहां पहुंचा देता। आखिरी मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं, हाथ जोड़ करके आप कहता हूं, आप मेरे इस पैगाम की हिफाजत कीजिए, एक साल में अल्लाह आपको 10 साल के बराबर तरक्की देगा। एक फिल्म यहाँ पर हिंदुस्तान के सिनेमा घर ने चलाई थी, उस फिल्म का नाम था देवदास। उसका जो पहला हीरो था उसका नाम था मोतीलाल, उसका जो दूसरा हीरो था उसका नाम था दिलीप कुमार। ये फिल्म चलाई गई, इस फिल्म के देखने वाले 34 लोगों ने खुदकुशी की। हीरो को मरता हुआ देख करके चाइना में एक औरत ने खुदकुशी किया, लाहौर में एक लड़का लड़की ने खुदकुशी किया, और 21 लड़की तो सिनेमा घर में खुदकुशी कर ली फिल्म देखने की वजह से। दो मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, आप लोग मुकम्मल सुनने के लिए तैयार हैं? दोनों हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। हजरत सुलेमान अलैहि सलाम से बाप ने नसीहत किया, बेटा शेर के पीछे चले जाना, सांप के पीछे चले जाना, किसी लड़की के पीछे मत जाना। अब्बा हुजूर सांप के पीछे जाएंगे तब बेटा जान जाएगा, शेर के पीछे जाओगे जान जाएगी, किसी लड़की के पीछे जाओगे ईमान चला जाएगा। दूसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, ईसाई पोप ने कहा मुसलमान जवानों को बर्बाद करना है तो तोप से बर्बाद नहीं होंगे, ये रिवाल्वर से बर्बाद नहीं होंगे, ये एटम बम से बर्बाद नहीं होंगे, इसको बर्बाद करना है तो तीन चीजों में डुबा दो, शराब में डुबा दो, गाने में डुबा दो, जिना में डुबा दो। जो 1000 पोप नहीं वो काम कर सकते, वो एक शराब कर देगी, गाना कर देगा, जिना कर देगा। इंशाल्लाह गुनाह आज करेंगे तौबा कल करेंगे, हाथ उठाए। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में, न नूरी है न नारी है, मस्त आंखों की कसम खा का मौसम आ गया, जाम को शीशों से टकरा का मौसम आ गया, इस्मत काबा को ठुकराने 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 का मौसम आ गया, आ गया पी कर बहक जाने का मौसम आ गया। मुहर्रम में छाड़ करके दारू पिएंगे, हाथ उठाएंगे। खैर माशाल्लाह, एक आदमी गणपति पर हाथ रखे हुआ, ध्यान से सुनिएगा। पैगाम निकल गया जवानों के हवाले से, आखिरी पैगाम मां बहनों के हवाले से सुना रहा हूं, ये बिल्कुल आखिरी पैगाम है, इसके बाद दुआ होने वाली है इंशाल्लाह। दुआ दिल खोल करके कीजिए। आज इस जलसे में अजीब रौनक मालूम हो रही है, मैं भी सुनाते सुनाते थक नहीं रहा हूं, अगर वक्त इजाजत देता तो फजर के बाद तक ये सिलसिला जारी रहता, लेकिन खुशी का ये आलम है कि मैं सुनाते जा रहा हूँ, पसीना छूट रहा लेकिन थकावट हो ही नहीं, पता नहीं किसकी करामत है। हाँ ये ससुराल है, किसी दामाद की करामत हो, लेकिन ये झूठी करामत है। ध्यान से सुनिएगा, आखिरी पैगाम, आखिरी पैगाम सुना रहा हूं, ध्यान से सुनिए, औरतों के हवाले से।
देखिए ससुराल है, ससुराल में कभी आइए और चले जाइए, बेहतर इसी में। ससुराल को पकड़ करके मत रहिएगा वरना दामाद और कुत्ता दोनों बराबर। ध्यान से सुनिएगा आखिरी पैगाम, ध्यान से सुनिएगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि कौन ससुराल को पकड़े हुए, ये तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन इशारा आप समझ सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा आखिरी पैगाम औरतों के हवाले से। यूनान ने कहा औरत शैतान की बेटी है। यूनान ने कहा औरत गंदगी का कूड़ा कबाड़ा का कान है, कूड़े कबाड़े की का मुजस्समा, कूड़ा कबाड़े की कान। यहूदियों ने औरतों के बारे में कहा ये बिच्छू की तरह डंक मारती है, ये शैतान की सवारी, इस पर जो सवार हो गया वो शैतान पर सवार हो गया। ईसाइयों ने कहा औरतों के बारे में इसमें रूह है ही नहीं। ईसाइयों ने औरतों के बारे में कहा ये दोजख की चौकीदार, औरतों की इज्जत घटाई। ईसाइयों ने क्या कहा कि औरत शैतान की एजेंट है। इज्जत बढ़ाई किसने? इस्लाम ने। अल्लाह का शुक्र है वो धर्म हमारा। क्या कहा? अल्लाह के रसूल ने मुझे तीन चीजें पसंद हैं, दुनिया की तीन चीजों को मैं बहुत पसंद करता हूँ, दिल से मानता हूँ, दिल से पसंद करता हूँ। नबी की पसंद है, गौर कीजिए, खस्सी का गोश्त हमारे नबी ने पसंद किया, इससे बढ़कर के कोई गोश्त नहीं है। अजवा खजूर जो हमारे नबी ने पसंद किया, इससे बढ़कर के कोई खजूर नहीं है। नबी की पसंद है तीन चीजें मुझे दुनिया की पसंद है, नमाज पसंद है मेरी आंख ठंडी होती है, खुशबू पसंद है दिल मुअत्तर हो जाता है, और पसंद है मैं इससे नफरत नहीं करता मोहब्बत करता। जब औरत आपकी छोटी बेटी है, जब वो मुस्कुरा देती है तो बाप के दिल की कली खिल जाती है। बेटी मुस्कुरा रही है उसको शफकत मिल रही है, बेटी जवान हुई है बाप की मोहब्बत मिल रही है, बेटी माँ बन गई कदमों के नीचे जन्नत मिल रही है। इस्लाम ने देखिए कितनी इज्जत बढ़ाई। दिखाने के लिए जा रहा हूँ, जब आपको भी एक बेटी हो मोहब्बत से उसको पाली, दो बेटी हो मोहब्बत से पाली। एक शायर यहाँ पर ऐसा भी बैठा हुआ है जो आज इज्जत पा रहा है तो बहन के साथ मेहरबानी की वजह से इज्जत पा रहा है। आपने देखा कि दिल खैराबादी साहब शेर पढ़े, आप लोगों का दिल जीत लिया, जानते हैं माँ की दुआ है और बहन की बेहतर से बेहतर घर में शादी कराने का सिला। बहन से उकसाना नहीं है और बेटी से उकसाना नहीं है, बेटी पर आप मेहरबान होंगे। इस मेहरबानी के सदके में अल्लाह के रसूल ने जन्नत की जमानत ली। अगर आपको अच्छी बीवी मिल गई आधा ईमान नसीब हो गया, अगर आपको माँ मिल गई जन्नत नसीब हो गई। देखिए कितनी इज्जत इस्लाम देता है। तीन मिसाल है, पैगाम को खत्म कर रहा हूँ, ध्यान से इसको सुनिएगा। स्कूल में टीचर की बहाली हो रही, मिडिल स्कूल है, मुसलमान टीचर को बहाल किया जा रहा है। 10 लड़की आई इंटरव्यू देने के लिए, पहला सवाल पूछा गया बिस्मिल्लाह का तर्जमा बताओ, नहीं बताया। दूसरा सवाल पूछा गया कि तस्बीह में 100 दाने क्यों होते हैं, इसका जवाब भी नहीं दिया। इस्लाम के 5 रुकन क्या है, इसका जवाब नहीं दिया। 5 इस्लामी मुल्कों का नाम बताओ, नहीं बताया। कौन से सवाल का जवाब दिया सुन करके हैरत होगी। 3 फिल्मी हीरो का नाम बताओ, सारी लड़की ने जवाब दे दिया। देखिए कितना रंगीन समाज हो चुका है। फातिमा नाम है लेकिन फातिमा का काम नहीं है, आयशा नाम है आयशा का काम नहीं है। दूसरी मिसाल देने के लिए जा रहा हूं, ध्यान दीजिए। लड़की होटल में बैठ करके खाना खा रही है, दूसरी लड़की ने खत पढ़ा, खाना छोड़ दिया, रोने लगी। अब सहेली ने पूछा कि अभी तो खाना खा रही थी, उसी पूछी क्यों छोड़ दिया, का धमकी है क्या? धमकी है, इस खत में धमकी दिया गया है कि मेरे शोहर से मिलना जुलना छोड़ दो वरना कत्ल कर दूं। कहा कि छोड़ दो, कहिए पता नहीं चल रहा है किस शोहर की बीवी है, मेरा तो चक्कर एक से ज्यादा शोहर से चल रहा है। तीसरी मिसाल दिखाने के लिए जा रहा, समाज कितना गंदा हो चुका है, आईना दिखा रहा हूं। सिनेमा घर में लड़कियां पहुंची हुई है फिल्म देखने के लिए, अब शो चालू होने वाली है, मैनेजर ऐलान करता है कि देखो कोई औरत आ गई है यार के साथ फिल्म देखने के लिए, उसका शोहर खफा हो रहा है, पुलिस में कंप्लेन कर देगा। मैं लाइट ऑन कर ऑफ करता हूं, वो जल्दी से निकल जाए। 5 मिनट के लिए मैं लाइट ऑफ करता हूं, उसने 5 मिनट के लिए लाइट ऑफ किया, उसके 5 मिनट के बाद जैसे ऑन करता पूरा सिनेमा घर खाली हो गया। बताइए कितनी यार बाश औरतें हैं,
शौहर को छोड़ दिया है, बाहर वाले से मतलब निकाल रही है। समाज कितना गंदा हो चुका है। चौथा नमूना आपकी खिदमत में दे रहा हूं। लड़की कह रही है मुझे भूल नहीं सकता, मैं उसको भूल नहीं सकती, हम दोनों एक दूसरे को भूल नहीं सकते। बाल कितना खूबसूरत था, कहाँ चला गया? तो दूसरी लड़की कहती किसके बारे में कह रही हो? उस लड़के के बारे में जिससे तुम्हारी शादी हो रही है? कहा नहीं, कुत्ते के बारे में पूछ रही हूँ, मेरा कुत्ता गायब हो गया। चौथा नमूना, आखिरी नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है। मास्टर साहब ने पढ़ाया है, आज मेरा सबक होगा, सबसे मुकद्दस रिश्ता, हमेशा रहने वाला रिश्ता किस औरत से है? तो कहा कि माँ से है। माँ की मोहब्बत बाजार में नहीं मिल सकती, उसका बदल दुनिया की कोई चीज नहीं हो सकती। तारीफ हो रही है, एक बच्चा पेपर पढ़ रहा, उस्ताद ने एक तमाचा मारा, कमबख्त कहीं का, मैं मुकद्दस रिश्ते की बात कर रहा हूँ, तू पेपर में टाल रहा है। कहा हुजूर मैं खबर पढ़ रहा था। क्या क्या खबर पढ़ रहे थे? कि आज ही रात एक माँ अपने चार बच्चे को छोड़ करके आशना के साथ फिरा रही है। औरत को अपने हाल पर छोड़ देंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। महीना के शुरू में तनख्वाह दे देंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। बीवी से पूछ करके माँ बाप को खर्चा देंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। खैर माशाल्लाह, जब जलसा खत्म हो रहा तो आप बेदार। एक गलती कभी मत कीजिएगा, सारी तनख्वाह बीवी को हवाले मत कर दीजिएगा, वरना माँ बाप को खर्चा देने के लिए बीवी से भीख मांगना पड़ेगा। आप शौहर नहीं, शौहर नहीं होंगे, नौकर होंगे। आपकी बीवी बीवी नहीं होगी, रानी होगी। इंशाल्लाह अमल करेंगे, अपनी बेटी को फातिमा बनाएंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। अपनी बेटी को आयशा बनाएंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। बस पैगाम निकल गया। कदर इंसानियत की क्या जाने, वो जो कुत्तों से प्यार करते हैं, कुत्ता लखते जिगर है साहब का, उससे बोसों किनार कहते हैं। मियाँ की दाढ़ी और बीवी की चोटी हो गई गायब, मियाँ की दाढ़ी और बीवी की चोटी हो गई गायब, मियाँ की दाढ़ी और बीवी की चोटी हो गई गायब। दिया दिखाया आके यूरोप ने तमाशा ऐसा फैशन का, नजर आती है सूरत मर्द की अब औरतें जैसी, नजर आती है सूरत मर्द की अब औरतें जैसी, नजर आती है नजर आती है सूरत मर्द की अब औरतें जैसी, है हुलिया गाड़ियों का सा, है हुलिया गाड़ियों का सा, नए अमरीकी इंजन का, है हुलिया गाड़ियों का सा, नए अमरीकी इंजन का। पांच मिनट खराबादी साहब पढ़ेंगे, उसके बाद दुआ हो जाएगी। हो गया बिल्कुल टाइम हो गया मेरा। अच्छा पढ़ देना है, उसके बाद दुआ हो जाएगी। अच्छा वादा दीजिए, तीन वादा दीजिए, आप आपका जलसा जिंदगी भर के लिए कामयाब हो जाएगा। आपके घर में कभी आफत नहीं आएगी, कभी मुसीबत नहीं आएगी, आपको तावीज का सहारा लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप तीन वादे पर आप खड़े हो जाएंगे। तीन वजह से घर में आफत आती है, हाथ उठा करके वादा कीजिए, गुनाह नहीं करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। गलत नहीं कमाएंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। गलत माहौल में नहीं जाएंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। तीन काम कीजिए, जिंदगी भर के लिए जलसा कामयाब हो जाएगा। अल्लाह की इबादत करेंगे, हाथ उठाइए। रसूलुल्लाह की इताअत करेंगे इंशाल्लाह। मखलूक की खिदमत करेंगे इंशाल्लाह। न किताबों से, नवाज़ों से, नजर से पैदा दीन होता है बुजुर्गों की नजर से पैदा। नहीं सीखा उन्हें दीन रखकर शेख के घर में, पले कॉलेज के चक्कर में, मरे साहब के दफ्तर में, ठेके के चक्कर में तो रोटी भी गई, बड़ी शेख की ताकत थे तो छोटी भी गई, न मानी बात वाइस की, फिर पतलून के चक्कर में तलगोटी भी गई। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।